मनीष भैया ये भुना मटन ओरिजिनल खस्सी का है? ओरिजिनल खस्सी का है। झूठ हाँ। बोल रहे हैं, बकरी का है? नहीं भैया, ओरिजिनल खस्सी का मटन है। कोई साबित कर दिया नहीं है तो? इसको 1,00,000 इनाम। 1,000 भी नहीं, 1,00,000 इनाम। तो भैया एक प्लेट लगा दीजिए, कितना का होता है? 160 का प्लेट आएगा। लगाइए भैया। कौन सा राइस रहेगा भैया? एक प्लेट राइस रहेगा, चोखा आ जाएगा, सलाद आ जाएगा, पापड़ आ जाएगा। अब जाएगा भैया मटन जाएगा खस्सी वाला। हाँ जी। कितने पीस रहेगा मटन का? 2 पीस रहेगा। अच्छा, गुद्दा आ गया, गोल पीस भैया। नल्ली वाला पीस है, अच्छा देखिए। दे दीजिए भैया। और भैया गर्दन दे दीजिए भैया। 160 का प्लेट रेडी है। इसको खाने के लिए भैया कहाँ ना